सो हेलो हाय नमस्ते सामने वेलकम टू आवर न्यू ब्लॉग आपण एंड देखुनी कनवालपुटी ट्रैवलर पूरा ये कोन बे एबे जाय पिला बाहरी परना आदि सेतोल सब प्लान हे गलानी सिना दीटा हे गलानी टाइम एबे बाहर नो एते उडे को पानी कौन करिया के जानी पहुँचला बहुत टाइम लगी तो बुली जा आगु ए खाइबाटा स्टार्ट हो साहू बाबू रूम रे खिया पिया हो तो बिरियानी आई चिकेन कषा सेपटे अंडा तड़का चिकेन पकोड़ा सी गला राइस इे नहीं कांकड़ चिप्स इे बिरियानी से अंडा तो बसी पिला सब खाइबु आइटम बहुत अच्छी खाइबा लोग कम रेडी के बाहर बुली जा बोली देखु आम सब पैकिंग भी रेडी डीएसएलआर रेडी तब ना कौन कौन जाच भाई मुकलिंगिया तो रज तोर क्वार्टर थिलु देखु बैकग्राउंड पूरा घंच जंगल भितर अच्छी बढ़िया अच्छी तो लिपन छड़ी बाबू पूरा रेडी हो जाती चश्मा पिंधे तो कहीं दूर देखा ये लिपुन षडंगी ये रज साहू आगे होती सुभाषिष कंहर ता आगे होती सुनील मल्लिक एड़ा बाहर मुकलिंगिया आज पिला मुकलिंगिया मुकलिंगिया तो बाहर बाहर बेस लेट हो गला देखिए केते स्पीड रे जाउ तो पहुंच केते जल्दी हो क्या आगे के बोयो तम बस आम वीडियो शूटिंग कर तो पिले क्वाड जाउछे बुल्ली हला आज मुकलिया पहाड़ चढ़ा कार तो जाऊनी आम रेजिस्ट सर कहते कौन जदि अधिक दूर हम मुझे चलिकी जी जीवा चढ़ा नले मरवा सीना चढ़ा सब टेकिवा देखिए ट्राए करवा चढ़ी पारे कि नहीं फास्ट तो लिपुन पड़ेबो मु तो चढ़ी बोली देखो तो फेड से चढ़ी बोली मु ट्राउजर पिंदी के आइची मु पैंट जींस भी पिंदिल आ देखियो एवरेज चलला वाला लागु जे फास्ट आउट तो जाले काले हाफ पैंट पिंदी पड़े बोली भाबु तू जे हाफ पैंट पिंद लेई था हाउ जीवा चढ़ीवा देखिवा चढ़ला वाला वीडियो शूट करवा तापर देखिवा एंट्री कलु मुकलिंगिया तो खराब रास्ता तो जंगल मझे पूरा कौन कह नेरो रोड देख भाईना मैंने आउट बता दो रास्ता रियल जिनसटा तो गाड़ी उठी पारनी गाड़ी कॉफी प्लांट भी अच्छी
कॉफी फार्म अच्छे एपटे तो या तले आउन चली चली के जन सांगने ये आगू गले आमर मुकलिंगिया नले शहे ये मले तो रज तो आस चली चली ता पथर अच्छे समीर भाई हालत पूरा सुखीज गोटे सर्ट ब्रेक रही पूरा ऑफरोड रास्ता पूरा खराब बढ़िया कुड़ा लगे नहीं रास्ता एत खराब हेले भी हम गाड़ी चलची आसलु मुकलिंगिया गाड़ी ये पार्क तले पार्किंग अच्छी प्लेस तो एठू स्टार्ट हो मुकलिंगिया तो ये हूँ घाटी ये चल चल जा देखा के दूर चल चल जापरछु भाई पूरा अधा जीवन पड़े लगुच तो पिला रेडी हाँ रेडी